मेरे पापा की गाड़ी चोरी हो गई है। पता नहीं किसने चोरी की है। मुझे लगता है इनमें से कोई एक मेरे पापा की गाड़ी शायद ये वाली है। ये भी नहीं, ये वाली मेरे पापा की गाड़ी है। उसे पहले मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, पर मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्रों को शेयर करना होगा और मेरे बैठे जाते जाते कमेंट में माँ सरस्वती लिख दो।